बिहार में बीपीएससी के छात्र पुलिस से पिटकर भी कई दिनों से लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं। भूखे प्यासे सड़कों पर भटक रहे हैं। अब इस पर बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव का भी बयान सामने आया। उन्होंने कहा कि जो सरकार, जो नीतीश कुमार मुख्यमंत्री होते हुए एक एग्जाम ढंग से नहीं करवा सकते, वो युवा छात्रों का भविष्य क्या सुधारेंगे। वे सारे युवा हैं, बिहार का ही नहीं पूरे देश का भविष्य हैं। उन पर पुलिस द्वारा ऐसे लाठी चलाए जाना जैसे कि वो कोई आतंकवादी हो, ये कहाँ तक ठीक है। सरकार अपनी नाकामी छुपाने के लिए पुलिस का बल उपयोग करके छात्रों पर भड़क रही है, उन पर सारा गुस्सा निकाल रही है। तेजस्वी ने आगे कहा कि जरा सोचिए उस माँ बाप पर क्या गुजर रही होगी जो अपने बच्चों को पढ़ने के लिए दूर भेजते हैं और फिर जब उन्हें पता चलता है कि पुलिस उन पर जबरदस्त लाठियां बरसा रही है।